तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया की 3 रेयर सुपर बाइक्स के बारे में। तो प्रॉमिस हो जैसे आपकी फेवरेट बाइक आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। सो गाइस, इस लिस्ट पे नंबर 3 पर आती है डुकाटी सुपर लेजेरा B4, जो कि डुकाटी की टॉप मॉडल बाइक है और इसके ऑल ओवर वर्ल्ड में 500 यूनिटी बनाए गए हैं, जिसमें से हर यूनिट का प्राइस 1.4 करोड़ रुपीज़ है। नंबर 2 पर आती है डॉज टॉमहॉक, जिसकी पूरे वर्ल्ड में 9 यूनिट बनाए गए हैं और इसकी टॉप स्पीड है 680 किलोमीटर पर आवर और इसके हर यूनिट की प्राइस है 4.5 करोड़ रुपीज़। और नंबर 1 पर आ जाती है HD ब्लू एडिशन, बोले तो ब्लू हार्ले डेविडसन, जिसके ऑल ओवर वर्ल्ड में एक ही यूनिट बनाया गया है और उस यूनिट की प्राइस है 13 करोड़ रुपीज़।